और दोनों टायर यहाँ पे भी खोल चुका है, जो कि यहाँ पे भी लगाने वाला है। यहाँ पे पिन इसका खराब हो गया है, इसकी वजह से गाड़ी में काम करवाना पड़ा है। और ये गाड़ी में भी हम लोगों का प्रॉब्लम ये था कि इसका गियर फंस जा रहा था, तो गियर का भी काम चल रहा है यहाँ पे इसका। तो देखते हैं अभी कब तक कंप्लीट होगा गियर का काम इसका।